إن الحمد لله رب العالمين نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد تمام قسم کی حمد و ثنا تعریف کبریائی بڑائی اسے اللہ وحدہ لا شریک کے لیے لائق اور زیبا ہے جو ساری کائنات کا خالق مالک میرا اور آپ کا مربی ہے. اسے اللہ کے لیے ساری تعریفیں ہیں جو غفور ہے غفار ہے کریم ہے ستار ہے. اسی پیارے اللہ کے لیے خوب تعریفیں ہوں جس نے ہمیں زندگی دی اور اس زندگی میں اس نے ہمیں انسان بنا کر پیدا کیا اور انہی انسانوں میں اس نے ہمیں اسلام جیسی عظیم نعمت سے مالا مال کیا سرفراز کیا. ایسے پیارے اللہ کے لیے خوب خوب تعریفیں ہوں. بارش کے آپ کے میرے آقا دو جہاں کے سردار سردار الانبیاء احمد مجتبی محمد مصطفیٰ پر کروڑہ کروڑ انگنت بے شمار درود و سلام صلی اللہ علی محمد و آلہ و اصحابہ وسلم. قابل احترام بزرگوں, عزیز دوستوں, نوجوان ساتھیوں اور میری پردہ نشین ماں اور بہنوں, الحمدللہ اللہ کی توفیق سے آج ہمارے پانچ روزہ دینی پروگرام, دینی اجتماع اور دینی کانفرنس کا یہ پہلا دن ہے. اور جس عنوان کے تحت ہم یہاں جمع ہیں وہ عنوان, جیسا کہ آپ سبھی لوگ جانتے ہیں, وہ عنوان ہے اللہ کے نبی کے معجزات صلی اللہ علیہ وسلم. اللہ کے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے معجزات. آئیے بلا کسی تاخیر اور تمہید کے اس عنوان کی طرف میں آپ کو لے چلتا ہوں. اللہ کے نبی کے معجزات, آج میں اس عنوان کے تحت آپ کے آگے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے معجزات کی کوئی فہرست نہیں رکھنے والا ہوں, کوئی لسٹ نہیں رکھنے والا ہوں. اس کی وجہ کیا ہے؟ کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے معجزات بہت ہیں بہت ہیں بہت ہیں. میں بولتے بولتے تھک جاؤں گا, آپ سنتے سنتے تھک جائیں گے, مگر میرا اور آپ کے آقا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے معجزات کثرت سے ہیں, ختم نہیں ہوں گے. نبی کا بات کرنا, نبی کا مسکرانا بھی ہمارے لیے معجزہ ہے, کیونکہ اتنا پرفیکٹ, اتنا با کمال شخصیت نہ کہیں پیدا ہوئی تھی نہ کہیں پیدا ہوگی. تو اس اعتبار سے میں آپ کے آگے کوئی فہرست نہیں رکھنے والا ہوں, بہت سارے معجزات بہت سارے واقعات نہیں رکھنے والا ہوں. البتہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے معجزات کے تعلق سے چند باتیں آپ کے گوشے گزار کروں گا. آئیے سب سے پہلے ہم اس عنوان کو سمجھ لیتے ہیں کہ یہ عنوان کیا ہے.
अल्लाह के नबी के मौजिजात, इसमें एक लफ्ज है नबी। पहले इस लफ्ज को समझ लेते हैं, बहुत ही आम मफहूम के साथ ये लफ्ज इस्तेमाल होता है और जुबान ज़दे आम ये लफ्ज है नबी। नबी लफ्ज बना है लफ्ज नबा से, नबा के मानी खबर के है, नबा के मानी खबर के है। और नबी कहते हैं खबर देने वाले को, और शरई एतबार से, इस्तेलाई एतबार से, इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू से नबी कहते हैं अल्लाह तबारक व ताला की बात, अल्लाह तबारक व ताला की खबर हम तक पहुंचाने वाले को, खबर अल्लाह की दी हुई खबर को हम तक पहुंचाने वाली हस्ती को नबी कहते हैं, जिसको हम अंग्रेजी में मैसेंजर यानी मैसेज देने वाला, मैसेज कहते हैं खबर को, मैसेंजर कहते हैं। इसमें इस उन्वान में दूसरा लफ्ज भी है और वह है मौजिजा। ये लफ्ज बना है इज्ज से, आजीज से। इज्ज के मानी है आजीज होना, बेबस होना, मजबूर होना, अपने आप को सरेंडर कर देना, ये सारे मानी मौजिजे के हैं। मौजिजे का माना और मतलब क्या है? अल्लाह के नबी के मौजिजात हम किसे कहते हैं? अल्लाह के नबी के मौजिजात का मतलब है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चंद ऐसे वाकयात जिन्होंने या जिन वाकयात ने लोगों को हैरत में डाल दिया, उनकी अकल काम नहीं की, हैरत में डाल दिया, ऐसे वाकयात को क्या कहते हैं? मौजिजात। तो कोई एक मौजिजा कहते हैं ऐसा वाकया जिसको देखने पर आके फटी की फटी रह जाए, हैरत करे, अश करे और सारे तस्लीम खम कर ले उसके आगे और उसको मान ले कि वाकई ये हक्कानियत है, ये सच्चाई है। जो जिस तरह मौजिजा एक लफ्ज है, उसी तरह एक और लफ्ज हम उर्दू में इस्तेमाल करते हैं और शरिया एतबार से भी हम एक लफ्ज इस्तेमाल करते हैं, वो है करामत। करामत ये लफ्ज करम या इकराम से बना हुआ है या करीमा से बना हुआ है, जिसके मानी इज्जत बख्शने के हैं, जिसके मानी इज्जत बख्शने के हैं। चाहे वो मौजिजा हो चाहे करामत हो, चाहे मौजिजा हो चाहे करामत हो, ये दोनों खर्क आदत उमूर होते हैं। खर्क आदत उमूर से मुराद ये गैर मामूली वाकयात होते हैं, यानी ऐसे वाकयात होते हैं जो आम तौर पर रूपजीर नहीं होते, आम तौर पर ये जाहिर नहीं होते, आम तौर पर इंसान इनका इदराक नहीं कर सकता, ऐसे वाकयात इसने कभी देखा नहीं होता है। ऐसे वाकयात जो गैर मामूली वाकयात होते हैं, ऐसे वाकयात को मौजिजा या करामत कहते हैं। मौजिजा या करामत ये गैबी उमूर से भी ताल्लुक रखता है, वो है कि इसमें जो इमदाद होती है वो गैबी होती है। और तीसरी बात, मौजिजा और करामत ये मा फौकुल असबाब के तहत होने वाले वाक्य का नाम है। मौजिजा या करामत मा फौकुल असबाब के तहत होने वाले वाक्य का नाम मौजिजा या करामत है। मा फौकुल असबाब किसको कहते हैं? ये दुनिया जो बनी है, अल्लाह तबारक ने इस कायनात की जो पैदाइश अल्लाह ने की है, ये असबाब के तहत अल्लाह ने उसको बनाया है। ये दुनिया जो चल रही है ये असबाब के तहत चल रही है, इसको हम कहते हैं मा तहतुल असबाब, यानी असबाब के तहत चल रही है। यानी कि अगर इस दुनिया में बारिश को बरसना है, इस जमीन पर अगर बारिश को बरसना है, तो समंदरों से, नदियों से, नालों से पानी का बुखारात की शक्ल में आसमान की तरफ जाना जरूरी है,
ये जरिया है उसका। जब पानी बुखारात की शक्ल में आसमान की तरफ जाता है फिर वो बादल की शक्ल इख्तियार करता है तो अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म से अल्लाह जहां हुक्म देता है वो बादल वहां बरसते हैं। जब बारिश बरसती है तभी पेड़ पौधे और दरख्त उगते हैं और इनके उगने के लिए सूरज की रोशनी की भी जरूरत है क्योंकि ये जराइये है। जब ये सारे जराइये फेल हो जाते हैं नाकाम हो जाते हैं या इन जराइयों के बगैर जब कोई वाक्या रूपजीव होता है रूनुमा होता है तो ऐसे वाक्य को मौजिजा या करामत कहते हैं। ऐसे वाक्य को मौजिजा करामत। जैसे मिसाल के तौर पर कुरान मजीद का अगर आप मुताला करें सरसरी तौर पर बता रहा हूं कि मरियम अलैहिस्सलाम महराब में गोशा नशीन थी, अल्लाह तबारक व तआला उन्हें गैबी तौर पर रिस्क देता था, ऐसे फल फ्रूट मरियम अलैहिस्सलाम के पास ला हाजिर होते जो आम तौर पर उसका मौसम ही नहीं होता था। जब मौसम ही नहीं है और कोई लाकर देने वाला भी नहीं है हजरत ज़करिया अलैहिस्सलाम के अलावा, तो ज़करिया अलैहिस्सलाम हैरत से पूछते हैं, आई मरियम ये फल फ्रूट तुम्हारे पास आए कहां से? तो कहा अल्लाह ने रिस्क दिया। तो कहा कि ये क्या है, ये करामत है, ये बगैर किसी जरिए कि ये मामला ये वाकया रूपजीव हुआ रूनुमा हुआ। तो ऐसे वाकयात को क्या कहते हैं, मौजूजा या करामत। अब आइए मौजिजे और करामत में फर्क क्या है ये देख लेते हैं। ये चंद बुनियादी बातें हैं, अगर ये बातें हमारी समझ में आ जाए तो जिन आयतों को मैं आपके आगे रख रहा हूं, जिन अहदीस मुबारकों को आपके आगे रख रहा हूं, वो हमें अच्छी तरीके से समझ में आ जाएंगे। मौजिजा और करामत में फर्क क्या है। मौजिजा ये नबी रसूल और पैगंबरों के हाथों सुदूर होने वाले वाक्य को मौजिजा कहते हैं। पैगंबर रसूल नबी के हाथों जो चीज जाहिर होती है जो खर्क आदत गैर मामूली वाक्य होता है उस वाक्य को मौजिजा कहते हैं। और जो किसी नेक शख्स और वली के हाथों जिस वाक्य का सुदूर हो जिस वाक्य का इजहार हो जाहिर हो उसको करामत कहते हैं। गोया के मौजिजा नबी के हाथों होता है और करामत नेक शख्स और वली के हाथों होता है। दूसरा फर्क बड़ा अहम फर्क है वो है कि मौजिजा अल्लाह तबारक व ताला अपने अंबिया को मौजिजा इसलिए देता है ताकि इस मौजिजे के इजहार के जरिए इस मौजिजे के जरिए लोग नबी पर ईमान ले आए, नबी पर ईमान ले आए और नबी की सदाकत और सच्चाई साबित हो जाए। मौजिजे का जहूर क्यों होता है अंबिया के हाथों, ताकि लोग अंबिया पर ईमान ले आए और अंबिया की सदाकत और सच्चाई साबित हो जाए। मगर करामत इसलिए जाहिर होती है नबी इसलिए जाहिर होते वली या नेक शख्स के हाथों ताकि अल्लाह तबारक व ताला अपनी कुदरत जाहिर कर दे अपनी कुदरत दिखाए। यहां पर ईमान लाने का कोई मसला नहीं है, यहां पर सदाकत और सच्चाई का कोई मसला नहीं है ताकि लोग सच मान ले, नहीं यहां पर सिर्फ और सिर्फ मकसद होता है कि अल्लाह अपनी कुदरत की निशानियां दिखाए। यही वजह है कि मौजिजा जब तक अंबिया का सिलसिला था उस वक्त तक ये वकू पजीर हुआ करता था, उस वक्त तक मौजिजात हुआ करते थे, उस वक्त तक अंबिया के हाथों मिरेकल्स हुआ करते थे। जैसे अंबिया का सिलसिला खत्म हुआ अब कयामत तक चूंकि वली और नेक लोग मौजूद रहने वाले हैं इनके हाथों करामत का सुदूर होता रहेगा। इसलिए अल्लाह तबारक ताला ने करामत को वली और नेक लोग के हाथों सुदूर इसलिए करवाया क्योंकि अब इन पर ईमान नहीं लाया जाएगा, नहीं इनकी सदाकत सच्चाई जाहिर होगी। इससे मकसद सिर्फ ये होगा कि अल्लाह तबारक ताला अपनी कुदरत जाहिर कर दे, अपनी कुदरत के निशाने लोगों के आगे लेकर आए। जैसे कि आप सभी जानते हैं कुरान मजीद में एक सूरा है सूरह कहफ,
सूरह नंबर 18, इसमें अल्लाह तबारक तआला ने चंद नौजवानों का जिक्र किया। सभी लोग जानते कि वो नौजवान नबी नहीं थे, नहीं कोई रसूल थे, नहीं कोई पैगंबर थे। अल्लाह तबारक तआला ने इनको एक गार में कई सौ साल तक सुला दिया, 300 साल तक वो सोए रहे। जब वो जागे तो उन्हें पता ही नहीं कि वो कितने दिन तक जागे रहे। जब वो मार्केट में गए कुछ खरीदने के लिए, बाजार में गए, तब उन्हें पता लगा कि जिस दौर में वो सोए थे वो दौर ही गुजर चुका है, वो बादशाह का दौर ही गुजर चुका है, दूसरा नया बादशाह आया हुआ है। जिस बादशाह के दौर में वो अपने ईमान को बचाने के लिए गार में सो गए थे, वो बादशाह बड़ा जालिम था, काफिर था, मुसलमानों को जुल्म किया करता था। उसके जुल्म से बचने के लिए और अपने ईमान की हिफाजत के लिए वो गार में जाकर छुप गए। अल्लाह ने नींद उन पर तारी कर दी। जब उस नींद के बाद जब जागे और अपने एक शख्स को मार्केट में, बाजार में भेजा कुछ खरीदने के लिए, तब जाके पता लगा कि वो दौर गुजर चुका है। अब जो बादशाह है बड़ा अच्छा है, नेक है, मुसलमानों के साथ अच्छा सुलूक करता है। तो गोया कि ये औलिया थे जिनके हाथों करामत का सुदूर हुआ। यह अल्लाह तबारक तआला अपनी कुदरत दिखाना चाहता था। इसलिए अगर आप सूरह कहफ पढ़ेंगे, इसका तर्जुमा पढ़ेंगे, तो अल्लाह तबारक तआला कहता है अल्लाह इसी तरह अपनी अलामतें दिखा रहा है, तुम्हें अपनी कुदरत जाहिर कर रहा है कि देखो तुम्हें भी इसी तरह एक दिन मरकर दोबारा जिंदा होना है। दोबारा जिंदगी तुम्हें मौत के बाद जो मिलने वाले वो इसी तरह है कि जिस तरह अल्लाह तआला चंद लोगों को इतने सौ साल तक जिंदा रहने के बावजूद ही मुर्दे की तरह है, उन्हें अल्लाह तआला दोबारा जिंदगी दे सकता है तो तुम्हें भी जिंदगी देगा। तो अल्लाह तआला अपनी कुदरत जाहिर की। मौजीजा और करामत में फर्क क्या है? नंबर एक, मौजीजा नबियों, पैगंबरों, रसूलों के हाथों जाहिर होता है, और करामत वलियों के हाथों, नेक लोगों के हाथों ये जाहिर होता है। दूसरा, मौजीजा जो है ये अंबिया पर ईमान लाने के लिए अल्लाह तबारक तआला उनके हाथों मौजीजे का सुदूर करवाता है ताकि अंबिया की सदाकत और सच्चाई साबित हो जाए। और वलियों के हाथों जो करामत का इजहार होता है, मकसद उसका यह होता है कि अल्लाह तबारक तआला अपनी कुदरत साबित कर दे, जाहिर कर दे। इसके साथ साथ तीसरा और बड़ा अहम फर्क जो बहुत जरूरी है ताकि हमारे अकीदे इससे सही हो जाए, बिगड़े हुए अकीदे सुधर जाए, हमें इस्लाम का सही इल्म आ जाए और हमारी गलत फहमियां और मिसकंसेप्शंस दूर हो जाए। तीसरा और सबसे बड़ा फर्क मौजीजे और करामत में यह है कि मौजीजे का सुदूर होने से पहले, मौजीजा जाहिर होने से पहले नबी को इस बात का इल्म हो सकता है कि मौजीजा होने वाला है, या मौजीजा होगा तो क्या होगा, इस बात का इल्म नबी को हो सकता है। वो कि मौजीजे के जाहिर होने से पहले नबी को पता होगा, पता हो सकता है कि क्या होने वाला है, इल्म हो सकता है। लेकिन करामत में नेक शख्स को, वली को इस बात का इल्म नहीं होता है कि उसके हाथों कोई करामत जाहिर होने वाली है। याद रखिए, वली को, नेक शख्स को, नेक सिफत इंसान को इस बात का इल्म नहीं होता कि उसके हाथों करामत जाहिर होने वाली है। जब वो जाहिर हो जाते तब उसके इल्म में आता है कि ऐसी करामत मेरे हाथों जाहिर हो गई। होने से पहले उस शख्स के इल्म में कोई बात नहीं होती, जाहिर होने के बाद उसके इल्म में आता है कि ऐसी एक करामत मेरे हाथों जाहिर हुई। कि नबी में और वली में एक सबसे बड़ा फर्क क्या, हमें क्या समझ में आया? नबी में और वली में, और नबी अंबिया के मौजिजात में और वली की करामतों में क्या फर्क है? अंबिया को इस बात का इल्म होता है कि फला मौजिजा जाहिर होने वाला है और इससे फला फला आउटपुट और रिजल्ट निकलेगा, अंजाम निकलेगा। मगर वली को इस बात का इल्म नहीं होता कि उसके हाथों कोई
करामत जाहिर होने वाली, जब वो जाहिर हो जाती है तब उन्हें इल्म होता है कि ऐसा और ऐसा, ऐसी और ऐसी एक करामत मेरे हाथ से जाहिर हो गई। जैसे कईयों मिसालें इसकी मैं दे सकता हूं, इंशाल्लाह अहदीस मुबारका भी आपके आगे मैं रख रहा हूं। एक जिम्नी हदीस आपके आगे मैं इशारतन पेश करते हुए चलूं कि आप सल्लम और आप सल्लम के असहाब एक मरतबा जा रहे थे, सफर में थे, नमाज का वक्त हुआ, नमाज का वक्त हुआ, वजू के लिए पानी नहीं था। एक गैर मुस्लिम औरत वहां से जा रही थी, उसके मटके में थोड़ा सा पानी था, सही बुखारी की हदीस है, थोड़ा सा पानी था। बहुत दूर पानी तलाश करने के बाद सहाबा को पानी न मिला, आप सल्लम को खबर दी गई कि अल्लाह रसूल एक औरत है, उसके मटके में थोड़ा सा पानी है, आप सल्लम ने कहा उसको बुला लाओ, गैर मुस्लिम है, बुला लाया गया। आप सल्लम ने उस मटके में अपना हाथ डुबोया या उसमें कुछ कुल्ली की, इस किस्म के अलग अलग वाक्यात मिलते हैं। उसके बाद सारे असहाब ने, जितने लोग असलम के साथ थे, सब ने उसी पानी से वजू किया। न सिर्फ वजू किया बल्कि बाज लोगों को गुसल की हाजत थी, गुसल भी कर लिया, नहा भी लिए उसी पानी से। फिर वो औरत अपना पानी जो का तू लेकर अपने अपने कबीले पहुंची। जब अपने कबीले पहुंची तो उसने ये वाक्य सुनाया कि मेरे साथ ऐसा और ऐसा वाक्य हुआ, सब के सब हैरत ज़दा होकर आश्रम के ऊपर ईमान ले आए। देखिए इस वाक्य से क्या मालूम हो रहा, नबी को ये पता था कि उस थोड़े पानी में मेरे हाथों इतनी बरकत हो जाएगी कि सभी मेरे असहाब वजू भी कर लेंगे, गुसल भी कर लेंगे, अपनी जरूरत से फारिग भी हो जाएंगे, और फिर औरत अपना पानी जैसा वैसा लेके जाएगी, ये पता था। इसके बरखिलाफ एक वाकया, जैसा कि कुरान की मैंने मिसाल पेश की, असहाबे कहफ जब गार में पहुंचे, उन्हें इस बात का इल्म नहीं था कि वो 300 साल तक सोने वाले हैं। बात समझ में आ रही है? असहाबे कहफ को, गार वाले नौजवानों को इस बात का इल्म कतई तौर पर नहीं था, वो तो ईमान बचाने के लिए गार में जाकर छुप गए थे। उन्हें इस बात का इल्म नहीं था कि वो 300 साल तक सोते रहेंगे, जब सोकर उठे तब भी इल्म नहीं था, जब बाजार गए तब पता लगा कि वो इतने 100 साल तक सोते रहे। देखिए करामत के जाहिर होने के बाद नेक शख्सों के इल्म में बात आती है कि फला करामत हम लोगों से जाहिर हुई। एक और आम मिसाल देता हूं ताकि बात अच्छे से समझ में आ जाए। फर्ज कीजिए एक बस जा रही है, बस हमारे और आपकी मिसाल दे रहा हूं, इस दुनिया की मिसाल दे रहा हूं। एक बस जा रही है, उस बस में मुसाफिर बैठे हैं और वो पहाड़ की घाटी से गुजरते हुए बस जा रही है। बस चलते चलते एक मुकाम पर रुक गई। क्यों रुकी? क्योंकि रास्ता बंद है। एक बड़ा सा पत्थर लुढ़क कर उसने उस रास्ते को बंद कर दिया है, बस नहीं जा सकती। इतना बड़ा और भारी भरकम पत्थर है कि उसको हटाने के शायद क्रेन ही की जरूरत पड़े, मगर क्रेन अवेलेबल नहीं है, क्रेन मौजूद नहीं है, मुहैया नहीं है। सब लोग आ रहे हैं, पत्थर देख रहे हैं, जा रहे हैं, सब लोग आ रहे हैं, रास्ता बंद है, देख रहे हैं, चले जा रहे हैं। उसी बस में एक शख्स मौजूद है, वो भी उतरता है ताकि हालात को देख ले। बस से नीचे उतरता है, सादगी के साथ पत्थर की तरफ आगे बढ़ता है, देखता है कि वाकई रास्ता बंद है। थोड़ा सा सुस्ताते हुए अपना हाथ उस पत्थर पर रखता है, अपना हाथ उस पत्थर पर जैसे ही रखता है पत्थर लुढ़क पड़ता है, पत्थर लुढ़क पड़ता है और नीचे चला जाता है, रास्ता खुल जाता है। सारे लोग हैरत करते हैं कि साहब आपने इतने बड़े पत्थर को कैसे लुढ़का दिया? वो कहता है मुझे पता नहीं,
बस मैंने तो बस हाथ रखा, मुझे भी नहीं पता था कि हाथ रखने से पत्थर उड़क सकता है, मैंने तो बस ऐसे ही अनजाने में ना दानिस्ता था तो मुझसे हरकत होगी पत्थर उड़क गए। बेवर तुम अल्लाह का शुक्र है, अल्लाह ने हमारा रास्ता आसान कर दिया, अल्लाह ने हमारा रास्ता खोल दिया। अब असल बात यह नहीं है कि मेरे हाथों हुआ या नहीं हुआ, असल बात यह है कि अल्लाह ने हमारा रास्ता खोल दिया। कि वली इतने सीधे साधा होते हैं नेक लोग कि अगर उनके हाथों पे करामत जाहिर भी हो जाए वो उस मामले को अल्लाह की तरह रुजू करते हैं और कहते चलो अल्लाह ने हमारा रास्ता तो खोल दिया अब आगे बढ़ो। देखिए वाक्या करामत रूपजीर हो गई, रूनुमा हो गई, उसके बाद इल्म में आया उनके कि मेरे हाथ लगाने से पत्थर लुढ़क गया। इसको कहते हैं क्या है करामत को, कि मौजिजा और करामत का सबसे बड़ा फर्क जो हमारे अकीदे को सुधारता है वो क्या है, मौजिजा उसके जाहिर होने से पहले नबी को इस बात का इल्म होता है कि ये मौजिजा है, मौजिजे का सुदूर होने वाला है, मौजिजा जाहिर होने वाला है और इससे ऐसा और ऐसा नतीजा निकलेगा। लेकिन करामत के जाहिर होने से पहले वली को और नेक सिफत इंसान को इस बात का इल्म नहीं होता कि करामत जाहिर होने वाली, जब वो करामत जाहिर हो जाते तब उस शख्स के इल्म में आता है कि फला करामत मेरे हाथ से जाहिर हुई। ये चंद बुनियादी बातें समझने के बाद कुरान की तरफ बढ़ते हैं और देखते हैं कि क्या वाकई कुरान मजीद में अल्लाह तबारक तआला ने किसी मौजिजे का जिक्र किया है। अगर हम कुरान मजीद का मुताला करते हैं, सूरह बनी इसराइल सूरह नंबर 17 उसकी आयत नंबर 90 से लेकर 93 तक अल्लाह तआला अल्लाह के नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मौजिज़ात के ताल्लुक से बयान कर रहा है, मौजिज़ात नहीं बयान कर रहा है, मौजिज़ात के ताल्लुक से अल्लाह तआला बयान कर रहा है। क्या कहता है अल्लाह तआला कुरान मजीद सूरह बनी इसराइल सूरह नंबर 17 उसके आयत नंबर 90 से लेकर 93 तक अल्लाह कहता है لن نؤمن لك حتى تفجر لنا من الأرض ينبوعا اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم یہ کافر اور مشرک یہ مکہ کے کافر اور مشرک کہتے ہیں وقالوا انہوں نے کہا کیا کہا لن نؤمن لك حتى تفجر لنا من الأرض ينبوعا اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم हम आप पर हरगिज हरगिज ईमान नहीं लाएंगे यहां तक के आप हमारे सामने जमीन से कोई चश्मा बहाकर दिखाएं। क्यों मांग की उन्होंने ये, इसलिए मांग की क्योंकि जहां आए तो नाजिल हो रही है वो रेगिस्तानी इलाका है, वहां पानी बहुत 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 बड़ी नेमत है, अगर वहां पर कोई शख्स अपने उंगली के इशारे से जमीन की तरफ उंगली का इशारा करे, हाथ का इशारा करे और ऐसी रेगिस्तानी जमीन में से चश्मा फूट निकले, वाकई ये बड़ा ही चमत्कारी काम और एक मिरेकल होता, एक मौजिजा होता, एक करामत होती। तो उन्होंने कहा अगर आप नबी हैं और आप चाहते हैं कि हम आप पर ईमान ले आए तो हम हरगिज आप पर ईमान नहीं लाएंगे जब तक कि आप हमारे सामने इस रेगिस्तानी जमीन से कोई चश्मा उबाल कर ना दिखाओ। ईमान लाने के लिए कि या फिर आपके पास आपका खुद का बाग हो, गार्डन हो, बाग हो, काय का खजूर का और अंगूर का। आयत से एक बात मालूम हुई कि जब ये आयत नाजिल हो रही थी तो आप सल्लम के पास कोई खजूर और अंगूर का बाग नहीं था, तभी तो आप सल्लम को हकीर समझते थे, ईमान नहीं लाते थे। कहते थे जिस के पास कुछ नहीं है दुनिया का, जो दुनिया में सुरखुरु कामयाब हमें नजर नहीं आ रहा है दुनिया के एतबार से, हम उस पर ईमान क्यों लाए। तो कहते हैं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ए मोहम्मद हम आप पर ईमान उस वक्त तक नहीं लाएंगे जब तक कि आपके पास आपका खुद का बाग हो, खजूर और अंगूरों का गार्डन हो,
खजूर और अंगूरों का। फतुफज्जिल अनहार खिलालन तफजीरा, और इसी खजूर और अंगूर के बाग में आप नहर बहाकर दिखाएं, नहर झरना, नहर बह रही हो उसके अंदर, नहरें बह रही हो, आपका ही बाग हो खजूर अंगूर का, उसमें नहरें बह रही हो, आप बहाकर दिखाएं, तब जाके हम मानेंगे कि आप नबी हैं, रसूल हैं। औ तस्समा कमा ज़अमत अलैना किस्फन औ ताती बिललाह वल मलाइकति क़बीला, या फिर तीसरी मांग काफिरों मुशरिकों की, क्या ये सब मौजिज़ात है ना, ये सब क्या है, खर्क आदत उमूर है, गैर मामूली वाक़यात है जो कभी होते नहीं है। हाथ का इशारा करने से बंजर जमीन, रेगिस्तानी जमीन में से कभी चश्मा फूटने वाला नहीं है। खुद का बाग हो, गार्डन हो, खजूर और अंगूरों से लहलाता हुआ भरा हुआ लबालब, और उसमें नहर बहाकर दिखाए, ये गैर मामूली वाक़यात है। इसके लिए कोई सबब नहीं है जो खुद ब खुद हो जाए, ये माफ़ुल अज़बाब वाला वाक्या है। तो काफिर और मुशरिक कहते हैं कहे नबी, अगर तुम नबूवत का दावा करते हो हम ईमान ले आएंगे इस शर्त पर कि तुम हमारे आगे ये मौजिज़ात करके दिखाओ। दो मांगे उन्होंने की कि एक जमीन से चश्मा बहाकर दिखाओ, दूसरा कहा कि तुम्हारा खुद का बाग हो जिसमें खुद तुम नहर बहाकर दिखाओ, उस नहर की वजह से वो बाग फले और फूले, बारिश पर वो मुनहसिर ना हो। तीसरा, या फिर आप आसमान पर चढ़कर दिखाओ, और तुस्कुत समा कमा ज़अमत अलैना किसफा, नहीं वो कहते हैं या फिर हम पर आसमान को गिरा कर दिखाओ टुकड़े टुकड़े करके, जैसा कि तुम्हारा गुमान है। बार बार ऐ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुम्हें दावा करते हो कि अगर तुम मेरी बात नहीं मानोगे तो अल्लाह का अजाब तुम पर आएगा, आसमान से अजाब आएगा, जिस तरह तुम दावा करते हो तो जिस तरह तुम्हारा गुमान है उसी तरह आज हम पर आसमान से अजाब नाज़िल करके दिखाओ, ये जो बादल है इसको टुकड़े टुकड़े करके हम पर गिरा के दिखाओ। जाहिर सी बात ये भी गैर मामूली वाक़या है, माफ़ुल अज़बाब वाला वाक़या है। औ तअतिया बिल्लाह, या फिर अल्लाह को ही हमारे सामने लाकर हाजिर कर दो, वल मलाइका और फरिश्ते भी उसके साथ में हो, कबीला हमारे सामने खड़े हो, अल्लाह और उसके फरिश्ते हमारे सामने खड़े हो, तब जाके हम आप पर ईमान लाएंगे, वरना आप पर ईमान नहीं लाएंगे। चौथी मांग कर रहे हैं, और यकून अलका बैतुम मिन ज़ुख़रुफ़िन, बहुत बड़ी मांग कर ली, कहा या फिर तुम्हारे पास तुम्हारा सोने से बना हुआ घर हो, गोल्ड से बना हुआ घर हो। चौथी मांग क्या है, ऐसा घर हो तुम्हारे पास जो खालिस सोने से बना हुआ हो, औ तरकाफिस समा, ये सब कुछ नहीं कर सकते तो ये करो हमारे सामने आसमान पर चढ़कर दिखाओ, हमारे सामने आसमान पर चढ़कर दिखाओ। वाला मुमिन अली रुके एक, अरे नहीं नहीं नहीं, अगर तुमने अगर आपने चढ़कर भी दिखाया तब भी हम आप पर ईमान लाने वाले, तुम्हारे चढ़ते हुए को आंखों से देखने के बावजूद भी हम आप पर ईमान लाएंगे। क्यों? क्योंकि आप सल्लम के ताल्लुक से बात मशहूर कर दी थी कि आप सल्लम जादूगर है, तो जादू के असर से हो सकता है कोई शख्स चढ़ता हुआ नजर आए, तो कहते हैं कि हो सकता है आप आसमान पर चढ़ते हमें नजर आए तब भी हम आप पर ईमान नहीं लाएंगे। हत्ता तुनज़्ज़िल अलैना किताबन नक़्रऊ, यहां तक के आप हम पर कोई किताब आसमान से ले आओ या नाजिल करके दिखाओ, आसमान से किताब उतर रही हो हमें ऐसे दिखाओ, और सिर्फ किताब भी ना हो सकता है आंखों का धोखा हो, बजाई किताब तो दिख रही है शायद किताब ना हो, कि जादूगरी में ये भी मुमकिन है। नक़्रऊ, हम खुद उसको किताब को हाथ में ले और पढ़े, पढ़कर देखे कि हकीकी है, आसमान से किताब नाजिल हो, ऊपर से नीचे उतरे और हम उसको पकड़े छुए और उसको पढ़कर देखे, तब जाके हम आप पर ईमान लाएंगे।
कितने मौजजात मांगे? एक जमीन से नहर बहाकर दिखाओ, दूसरा कहा तुम्हारा खुद का बाग हो जिसमें खुद तुम नहर बहाकर दिखाओ, बाग नहर की बुनियाद पर हो, तीन आसमान को हम पर टुकड़े टुकड़े करके गिरा के दिखाओ, या फिर चौथा अल्लाह को और फरिश्तों को हमारे सामने ला हाजिर करो ताकि हम खुद देख लें, पांचवा तुम्हारे पास तुम्हारा खुद का सोने का घर हो, सोने से बना हुआ, गोल्ड से बना हुआ घर हो, छठा हमारे सामने आसमान पर चढ़कर दिखाओ, नहीं चढ़ना काफी नहीं है, सातवां किताब को नाजिल होते हुए दिखाओ, सिर्फ किताब को नाजिल होना काफी नहीं है, आठवां हम उस किताब को पढ़ भी ले, आठ मोजिजात तलब किए अल्लाह के नबी हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, किसने? उस जमाने के काफिर और मुशरिकों ने, कहा अगर ये आप कर सको तो हम आपको नबी मान लेंगे। आगे अल्लाह कहता है, जवाब देता है, कुल ऐ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप कहिए, आप ऐलान कीजिए, सुभान रब्बी, मेरा रब बहुत पाक है, क्यों कहा? वाकई बेशक कुरान का एक एक लफ्ज हमारे अकीदे को सुधारता है, हमारी तौहीद को बनाता है, हमारे दिलो दिमाग और जहन में जो शिरकिया अकायद है उनका रद्द बलीग करता है, उन्हें छाट छाट कर निकालता है। देखिए क्या लफ्ज है, कितना प्यारा लफ्ज है, कुल ऐ मोहम्मद सल्लम, आप कहिए, सुभान रब्बी, मेरा रब बहुत पाक है। क्यों? अल्लाह की पाकीज़गी क्यों बयान की गई? क्योंकि ये जितने काम है, ये जितने उमूर है, ये माफ़ुल अज़बाब के हैं, और माफ़ुल अज़बाब के काम करने वाली जात अल्लाह की है। अगर ये काम मैं अपनी मर्जी से करने लगूं तो गोया कि मैं खुदा हुआ, मेरा रब ऐसे शिर्क से पाक है, ऐसे एक और खुदा से पाक है, मेरा रब एक ही है, एक ही इलाह है, एक ही माबूद है। अगर ऐसे काम मैं खुद से करने लग जाऊं तो गया कि एक और इला, एक और माबूद बन जाऊंगा। क्या जबरदस्त अकीदा दे रहा है कुरान कि नबी ही खुद चाहकर ऐसी कोई करामत, ऐसा कोई मौजिजा चाहकर नहीं दिखा सकते, नहीं दिखाना चाहते, नहीं दिखा सकते। अगर खुद से इंसान ऐसे काम करने लग जाए, मां फौकुल असबाब के तहत, असबाब के ऊपर से, असबाब के बाहर से, तो गोया कि ये इलाह की सिफत है, माबूद की सिफत है। तो आप सल्लम कहते हैं ये मेरी सिफत नहीं हो सकती, अल्लाह की सिफत है, मेरा रब ऐसे अकाइद से, ऐसे ऐसी मांग और ऐसे डिमांड से अल्लाह तआला बहुत पाक है, ऐसे शिर्क से पाक है। हल कुंतुम इल्ला बशर रसूला, क्या तुम नहीं देखते कि मैं तो सिर्फ और सिर्फ एक बशर हूं, इंसान हूं और एक रसूल हूं। इंसान तो हूं मगर तुमने और मुझ में सबसे बड़ा फर्क यह है कि मैं एक रसूल हूं जो तुम नहीं हो। मेरी फजीलत तुम पर यह है कि मैं रसूल हूं, तुम रसूल नहीं हो। मेरे पास रूहुल अमीन हजरत जिब्रील अलैहि सलाम आते हैं, तुम्हारे पास नहीं आते। मेरी डेजिग्नेशन, मेरी पोस्ट बड़ी है, पूरी कायनात में सबसे बड़ी है, तुम्हारे पास वो पोस्ट नहीं है। आप कहो कि मैं एक इंसान हूं और रसूल हूं, वो है कि ये मौजिजात मैं नहीं दिखा सकता अल्लाह की मर्जी के बगैर, ये मैं खुद से ये सारी मांगे तुम्हारी पूरी नहीं कर सकता। कुरान की इस आयत से क्या ये बात मालूम हो रही है कि क्या आप सल्लम ने वाकई उस जमाने के काफिरों मुशरिकों को कोई मौजिजा नहीं दिखाया, कोई करामत नहीं दिखाई? नहीं दिखाई है, दिखाई है, ऐसे ऐसे मौजिजात दिखाए हैं कि लोग हैरत ज़दा हो गए। बहुत सारे लोग आप सब मौजिजात को देखकर ईमान भी लाए, लेकिन नबी ने कभी यह दावा नहीं किया कि यह मौजिजात मेरी तरफ से है, मैंने इन्हें किया। बिल्कुल उसी तरह जिस तरह सूरह मरियम में ईसा अलैहि सलाम जब भी कोई मौजिजा दिखाते, कोड़ी बरस के मरीज पर हाथ फेर देते तो उसका कोड़ी, उसकी सफेदी दूर हो जाती, मुर्दे को कहते कुम बिइज़्निल्लाह, अल्लाह के हुक्म से उठ जाता, उठ जाता। जितने मौजज़ात ईसा अलैहि सलाम दिखाते तो आखिर में कहते ये जो कुछ हो रहा है ये अल्लाह की मर्जी से हो रहा है, अल्लाह के हुक्म से हो रहा है, मेरे हुक्म से नहीं।
इसी तरह नबी भी, अल्लाह के नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी जितने मौजज़ा दिखाए अल्लाह की मर्जी से दिखाए, जाहिर अल्लाह तआला ने उनके हाथों से किया, कभी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी मर्जी से जिसको जाहिर नहीं किया। आइए अहदीस मुबारका से चंद वाक़ियात, चंद मौजज़ात हम देखते हैं ताकि नबी की शान हमें मालूम हो कि वाकई अल्लाह तआला ने ऐसे ऐसे ज़बरदस्त मौजज़ात पर आका हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथों हाथ यद मुबारक से ऐसे ऐसे मौजज़ात दिखाए कि वाकई बिल्कुल हैरत अंगेज वाक़ियात है, दिल अशअश करता है, हैरत करता है। आइए चंद मौजज़ात हम अहदीस मुबारका की रोशनी में देखते हैं। सबसे पहले एक हदीस हम देखते हैं, पहले हदीस का हवाला देता हूं। ये हदीस सही मुस्लिम की हदीस है, हदीस नंबर 5942 और 5943, 5942 5943। इसी तरह ये हदीस सही बुखारी में मौजूद है, हदीस नंबर 195 और हदीस नंबर 169। इसी तरह ये हदीस सुनन नसई में भी है। क्यों हदीस किताबों का नाम ले रहा हूँ, बाज लोग अल्हम्दुलिल्लाह जिनका इल्मी मेयार अच्छा है, काफ़ी बुलंद है, वो कहते हैं कि साहब एक ही हदीस अलग अलग हदीस किताबों में आती है, एक भी हवाला काफ़ी हो जाता है। बेशक एक भी हवाला काफ़ी हो जाता है, मगर हम जैसे अवाम के लिए हदीस की किताबों के नाम भी अगर हमारे सामने आते जाएँ तो हदीस किताबों के नाम याद हो जाते हैं, है ना। जिस तरह फिल्मों के हीरो के हीरोइनों के नाम सुन सुन के हमें याद हो गए, याद करना नहीं पड़ा, याद हो जाते हैं, उतना आदि हो गए हम, तो क्यों ना हम कुरान की सूरतों के नंबर के, हदीस की किताबों के नाम, हदीस के रावियों के नाम, सहाबा के नाम बार बार सुने हम और हम आदि हो जाए कि ये नाम मेरा सुना हुआ है, ये नाम मुझे पता है, ये हदीस की किताब का नाम है, ये कुरान की सूरत का नाम है, ये फलां सहाबी का नाम है। इसलिए मैं हदीस के हवाले जितने हो सकते उतने देता हूँ, और हवाले ज़्यादा से ज़्यादा देने का मतलब ये है कि अगर किसी एक हदीस किताब में वो रेफरेंस न मिले, जैसे मैंने सही मुस्लिम का हदीस नंबर 5942 का, आप सही आपके पास सही मुस्लिम मौजूद है, आपने खोल कर देखा उसमें ये नंबर नहीं मिला, होता है, मुमकिन है, आप कम से कम सही बुखारी में तो खोल के देख सकते हैं, मैं उसका भी हवाला दे रहा हूं। तो सही बुखारी एक ऐसी किताब है, दुनिया के किसी भी कोने में जाओ जो हदीस नंबर मैं दे रहा हूं वही हदीस नंबर मिलेगा, दूसरी किताब में प्रिंटिंग प्रेस के हिसाब से एक आध नंबर आगे पीछे हो सकता है, तो सही बुखारी सेम नंबर रहेगा। अगर आप सॉफ्टवेयर में भी चेक करें तो इंशाल्लाह सेम नंबर मिलेगा, मोबाइल के सॉफ्टवेयर में, कंप्यूटर के सॉफ्टवेयर में, या किसी किताब में भी अगर आप प्रिंटिंग प्रेस की किसी किताब सही बुखारी की हदीस की किताब में अगर आप देखें तब भी सेम नंबर मिलेगा, सही बुखारी में मौजूद है। सही बुखारी में इतने सिर्फ दो हवाले दिए, 7 जगह पर यह हदीस मौजूद है, 7 times 7 मरतबा यह हदीस दोहराई गई है सही बुखारी में। इसी तरह यह हदीस सुनन नसई में भी हदीस मौजूद है, सुनन नसई हदीस नंबर 76 और 78। अभी हदीस मैंने रखी नहीं है, सिर्फ हवाले दे रहा हूं। यही हदीस मौत्ता इमाम मालिक में, इमाम मालिक रहमतुल्लाह की हदीस की किताब मौत्ता इमाम मालिक, उसकी हदीस नंबर 32 उसके अंदर हदीस मौजूद है। इतने सारे हवाले किस लिए दिए, किस हदीस के दिए, अल्लाह के नबी हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मौजज़ात क्या क्या है, कौन कौन से, उसमें से एक मिसाल हम देख रहे हैं, एक हदीस जिसमें आप सल्लम का मौजिजा बयान किया गया है, उसके इतने सारे हवाले हैं, सही मुस्लिम, सही बुखारी, सुनन नसई और मौत्ता मालिक, 4 जगह पर यह हदीस मौजूद है। हदीस का रावी कौन है, हदीस के रावी सहाबी हजरत अंस बिन मालिक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु है, उनसे हजरत कतादा रहमतुल्लाह ने रिवायत किया है। हदीस इस तरह है, عن قتادة عن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه أنه قال رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم وحانت صلاة العصر وقال أنس بن مالك والزورة بالمدينة عند السوق والمسجد
وقال أمس فالتمس الناس الوضوء فلم يجدوه فأوتي رسول الله صلى الله عليه وسلم بوضوء دعاء بقدح فيه ماء فوضع رسول الله صلى الله عليه وسلم في ذلك الإناء يده وأمر الناس أن يتوضعوا منه قال أنس رضي الله تعالى عنه فرأيت الماء ينبع من تحت أصابعه فتوضع الناس حتى توضعوا من عند آخرهم قال قتادة لأنس بن مالك كم كانوا يا أبا حمزة قال كانوا زهاء 300 أو كما في الحديث صحيح مسلم وصحيح بخاري وسنن النسائي وغيرهم یہ عربی حدیث کا پورا متن دو الگ الگ حدیثوں سے میں نے اس واقعے کو ملا کر پڑھا ہے آپ کے آگے اب انشاءاللہ دونوں کو الگ الگ حدیث کتابوں سے حوالہ دیتے ہوئے اس معجزے کو آپ کے آگے رکھتا ہوں جو آپ کے میرے آقا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھوں اس معجزے کا صدور ہوا اور اس کا جو فائدہ ہوا وہ بھی آپ کے آگے رکھتا ہوں میں حدیث قتادہ رضی اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ نے کہا میں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا رویت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وحان صلاۃ العصر عصر کی نماز کا وقت ہو چکا تھا اس وقت میں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا کہاں دیکھا بزورا زورا مقام پر زورا کہاں پہ ہے عند السوق والمسجد بالمدینہ عند السوق والمسجد مدینہ منورہ میں بازار اور مسجد کے نزدیک ایک زورا نام کا مقام ہے بازار اور مسجد کے نزدیک وہاں پر میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو عصر کی نماز کے وقت دیکھا فالتمس الناس الوضوء لوگ وضو کے پانی کو تلاش کر رہے تھے مگر وضو کا پانی نہیں مل رہا تھا فلم یجدوہ انہیں وضو کا پانی نہیں مل پا رہا تھا فأوتی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بھی وضو یہی معاملہ آپ وسلم تک پیش کیا گیا اللہ رسول عصر کی نماز کا وقت ہو گیا ہے نماز کے لیے وضو شرط ہے وضو کے بغیر نماز نہیں ہوتی اور وضو بنانے کے لیے پانی کا ہونا ضروری ہے اور ہمارے پاس پانی نہیں ہے اور جبکہ ہم شہر میں موجود ہیں مدینہ میں موجود ہیں بازار میں ہیں پانی موجود نہیں ہے دعا بقدح فیہ ما آپ وسلم نے ایک پیالہ منگایا ایک کڑائی ٹائپ کا منگایا جس میں تھوڑا پانی تھا تھوڑا سا پانی تھا فوضع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فی ذلک الاناء یده صحابی رسول حضرت انس بن مالک رضی اللہ عنہ کہتے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس پیالے میں اپنی انگلیاں ڈبو دی فوضع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فی ذلک الاناء اس برتن میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی انگلیاں اپنا ہاتھ ڈبو دیا رکھ دیا اپنے ہاتھ کی انگلیاں اس برتن میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ڈال دی وامر الناس ان یتوضعوا منه اور لوگوں کو حکم کیا کہ لوگوں آؤ اس برتن میں سے وضو کرتے جاؤ لوگ آتے گئے وضو کرتے گئے وضو کرتے گئے انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ جو کہ صحابی رسول وہ کہتے ہیں فرائت الماء ينبع من تحت اصابعه میں نے دیکھا کہ اس برتن میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے انگلیوں کے درمیان سے پانی ابل رہا تھا بہ رہا تھا کیسے ممکن ہے یہ کیسے ممکن ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ کی انگلیاں اس برتن میں ہے اور انگلیوں میں سے پانی ابل رہا ہے بہ رہا ہے جھرنے کی طرح نکل رہا ہے صحابہ رسول کہتے ہیں میں نے دیکھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی انگلیوں سے پانی ابل رہا ہے فتوضع الناس یہاں تک کہ لوگوں نے وضو کرنا شروع کیا حتی توضعوا من عند آخرہم جتنے لوگ تھے سب نے وضو کر لیا یہاں تک کہ آخری انسان نے وضو کر لیا برتن اتنا سا ہے تھوڑا سا پانی تھا نبی کے ہاتھوں کی برکت نبی کے
हाथों की बरकत, हाथ जैसे ही डाले हाथ में से पानी चश्मे की तरफ बहने लगा और लोग वजू करते गए पानी खत्म नहीं हुआ, लोग वजू करते गए पानी खत्म नहीं हुआ, पानी उबलता रहा, वजू करते रहे वजू करते रहे, यहां तक कि आखिरी इंसान ने तक वजू कर लिया। हजरत कतादा रहमतुल्लाह कहते हैं मैंने हजरत अनस बिन मालिक रज़ियल्लाहु अन्हु से पूछा, قال قلت كم كانوا يا ابو حمزه, ابو حمزه ये कुनियत है हजरत अनस बिन मालिक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की। तो मैंने पूछा ए अबू हमजा, ए अनस बिन मालिक रज़ियल्लाहु अन्हु, उस वक्त कितने लोग मौजूद थे, कितने असहाब थे हजरत सल्लम के, कितने लोग थे जिन्होंने वजू किया उस थोड़े से पानी में? तो अनस बिन मालिक रज़ियल्लाहु अन्हु कहते कानो जुहा अस्तला, वो लोग 300 के करीब थे, 300 या 300 से ज्यादा लोग थे, 300 या 300 से ज्यादा लोगों ने छोटे से बर्तन में वजू करते गए वजू करते गए, वजू खत्म हो गया, सबके वजू खत्म हो गए, पूरे हो गए, मगर वजू का पानी खत्म नहीं हुआ और आप सल्लम की उंगलियों से पानी बहता हुआ सहाबी रसूल ने देखे। ये क्या है? ये मौजिजा, मौजीजा आप सल्लम के हाथों से सुदूर हुआ। ये गैर मामूली वाक्या है, बगैर किसी सबब के गैबी इमदाद से ये वाक्या रूनुमा हुआ। आप सोच सकते हैं कि जहां जरूरत थी अल्लाह तबारक व तआला ने अपने नबी के जरिए से इंसानों के आगे मौजीजे का सुदूर करवाया, मौजीजे को जाहिर किया। जब काफिर और मुशरिक मौजीजा मांग रहे थे, चमत्कार और मिराकल मांग रहे थे, तो अल्लाह ने कहा कि नबी उन्हें उनके हाल पर छोड़ दो, अगर वो अल्लाह को भी अपने सामने देख रहे तब भी वो ईमान न लाएंगे। जो कुछ इन्होंने मांगा सब कुछ अगर इन्हें दे दिया जाए तब भी ईमान नहीं लाएंगे। अल्लाह ने उस वक्त मौजीजे का सुदूर नहीं करवाया आप सल्लम के हाथों, आप सल्लम ने मौजीजा कोई जाहिर नहीं किया जब मांगे थे, जैसा कि सूरह बनी इसराइल की आयतें मैंने पढ़ी आयत नंबर 9 से लेकर 93 तक। लेकिन जहां जरूरत हुई, जहां जरूरत महसूस हुई, वहां पर आप सल्लम के हाथों से पानी बहने लगा, फूटने लगा, जरूरी पूरी हो गई और मौजीजा भी जाहिर हो गया। आइए इसी तरह एक और मौजीजा आप सल्लम का हम देखते, बड़ा प्यारा मौजीजा है। दिल कहता है बस ऐसे मौजीजे पढ़ते रहे और हमारा दिल नरम करते रहे ताकि अल्लाह की हिदायत को हम जज्ब कर सके और हमारे अंदर की गुमराही जाती रहे। बहुत प्यारे वाक्य आते हैं, दिल नरम होता है और नबी से मोहब्बत बढ़ जाती है हमारी, कि वाकई क्या कमाल के नबी अल्लाह तआला ने हमें दिया। आइए हदीस, जो हदीस पढ़ने जा रहा हूँ हदीस सही मुस्लिम की हदीस है, हदीस नंबर 5945 और मुस्लिम अहमद में भी हदीस मौजूद है, हदीस नंबर 14664 और 14740 हदीस का रावी जाबिर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु है। वो कहते हैं अन जाबिर अन उम्मे मालिक, जाबिर रिवायत करते हैं उम्मे मालिक से, एक सहाबिया है, कानत तुहदी लिन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फी उक्कति लहा समना। उम्मे मालिक रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ये आप सल्लम को हदिया दिया करती थी, कुछ पेश किया करती, तोहफा दिया करती थी खाने के लिए। क्या देती थी? एक कुप्पी दिया करती थी, एक कटोरा, एक कुप्पी जिसमें घी हुआ करता था। फी उक्कति लहा समना, एक कुप्पी, एक कटोरा दिया करती थी जिसमें घी हुआ करता था, आप सल्लम को पेश किया करती थी, आप सल्लम उसको इस्तेमाल करते और वो कुप्पी वो कटोरा जो का तू उस सहाबिया को लौटा दिया करते, इस्तेमाल के बाद लौटा दिया करते थे। फयातिया बनुहा, घर में उम्मे मालिक रज़ियल्लाहु ताला अन्हा उनके सहाबिया है, उनके बच्चे आते, उनके बेटे आते और खाना मांगते, सालन मांगते। फयास अलून अल उदम, उदम सालन मांगते, और घर में जब कुछ ना होता, वलाई सहिंद उम शई, जब उनके घर में कोई चीज ना होती, फतह हमीद इला लदी कान तुहदी फी ही लिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो वो उस कुप्पी की तरफ, उस कटोरी की तरफ रुजू करती जो आप सल्लम की तरफ हदिये के तौर पर भेजा करती थी। जब उस कुप्पी की तरफ जाती, उस कटोरी की तरफ जाती,
उस बर्तन की तरफ जाती तो उसमें घी जैसा का वैसा पाती, जैसा आप सबको भेजा था जैसा का वैसा भरा हुआ मिलता, उसमें से निकालती और अपने बेटों को देती खाने के लिए सालन के तौर पर। फतजिदु फीही समना, उसमें हमेशा घी उन्हें मिलता। फमा जाल युकीम लहा उदम बैतिया हत्ता असरत हु, वो घी लगातार उसमें हमेशा उन्हें मिलता। जब भी उनके बच्चे आते, उनकी उनके बेटे आते सालन मांगते, उस कुप्पी में से वो सालन निकालती और अपने बच्चों को देती, वो खाते रहते, यहां तक के सिलसिला जारी था, हमेशा उसमें से घी निकलता, कभी घी खत्म न होता। फअतत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अच्छा यहां तक के वो सिलसिला खत्म हो गया। कब खत्म हुआ? उन्होंने एक मरतबा उस कुप्पी को पूरी तरह निचोड़ लिया, उस बर्तन को पूरी तरह साफ कर लिया, जरूरत थी तो पूरा साफ कर लिया, अब वो सिलसिला ही खत्म हो गया। नबी के इस्तेमाल का, उस बर्तन को जो नबी इस्तेमाल करते, उससे जो बरकत आई थी उस बर्तन में, वो बरकत अब जाती रही, खत्म हो गई। यहां तक कि वो आप सल्लम के पास आई, फातत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फकाल, आप सल्लम के पास आई और आप सल्लम से शिकायत के लग, सुन अब तक वो मामला चल रहा था, अब वो मामला खत्म हो गया बरकत का, अब उसमें से कोई घी नहीं निकल रहा है। अल्लाह के सल्लम ने पूछा, असरती हा, क्या तुमने उसको पूरी तरह निचोड़ लिया? कौलत नाम, उन्होंने कहा हाँ अल्लाह के रसूल मैंने निचोड़ लिया। देखिए क्या कितने सीधे साधे सच्चे लोग थे, ईमानदारी जवाब दे दिया कि हाँ मैंने निचोड़ लिया। हम होते अल्लाह सुन पता नहीं ऐसा क्या किया मैंने, कुछ तो भी अचानक बंद हो गया, वो अब तक तो अच्छे से चल रहा था अचानक बंद, यानी अपनी गलती कभी जाहिर नहीं करेंगे, पर वो सहाबा है, उन्होंने कहा अल्लाह रसूल अब तक तो सही चल रहा था, आपने पूछा कि क्या तूने पूरा साफ कर लिया, तो मैंने कहा हाँ बिल्कुल मैंने पूरा साफ कर लिया, फौरन मान लेते थे। आप सल्लम ने उनका जवाब सुनकर कहा, लौ तरकती हा, अगर तू उसे उसी हालत में छोड़ देती, मा जाल कायमा, तो कयामत तक वैसे ही घी उससे निकलता रहता और तुम लोग खाते रहते, खानदान दर खानदान, खानदान दर खानदान, कयामत तक उससे घी निकलता रहता और तुम खाते रहते। यह है नबी के हाथों की बरकत, नबी के इस्तेमाल की बरकत, नबी के मौजिजात की बरकत। तो नबी के हाथों ये मौजिजा रूनुमा हो रहा है कि घी में बरकत ही बरकत हो रही है। यह हदीस थी सही मुस्लिम की, हदीस नंबर 5945, मुस्नद अहमद की हदीस नंबर 14664 और 14740। आइए एक और आखिरी वाक्या इस कम वक्त में वो भी देख लेते हैं, एक और मौजूदा आप सल्लम का, ये मौजूदा है सही मुस्लिम का हदीस नंबर 5945 और मुस्नद अहमद की हदीस हदीस नंबर 14621 और 14741 हदीस के बाद फिर से हजरत जाबिर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु हुए, वो कहते हैं अन जाबिर अन्न रजुलन अता नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यस्तत्इमुह, आप सल्लम के पास एक शख्स आया और खाना मांगा, क्या मांगा, क्या दरबार रिसालत है, देखिए क्या जबरदस्त दरबार रिसालत है कि कोई खाली हाथ नहीं जाता है, खाना मांगा आप सल्लम से, यस्तत्इमुह आप सल्लम उसको खिलाए, ये उसने ख्वाहिश जाहिर की। فَأَطْعَمَهُ شَطْرَ وَسْقِ شَعِيرٍ, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस शख्स को एक वसक जौ दिए, जवार, एक वसक जौ, एक वसक यानी कि 60 यानी कि 7 शेर, हम लोग शेर सवा शेर बोलते हैं ना, शेर को सवा शेर मिल गया बोलते हैं, वो शेर है असल में, पहले जमाने में तोलने का माप था, वो आला था, तो 7 शेर जौ आप सल्लम उस शख्स को दिए। फमा ज़ाल रजुल याकुल मिन्हु वम्रअतुहु वज़ैफुहुमा, साहबे रसूल कहते हैं जाबिर रज़ियल्लाहु अन्हु कहते हैं वो शख्स उस जौ में से खाता रहा, अकेला नहीं, वम्रअतुहु उसकी बीवी भी खाती रही, वज़ैफुहुमा जितने मेहमान उसके घर पे आते थे वो भी खाते रहे, उसी 7 शेर एक वसक जौ में वो भी उसकी बीवी उसके मेहमान भी खाते रहे खाते रहे खाते रहे, मगर वो जौ खत्म नहीं हुए, ये सिलसिला जारी रहा। हत्ता काला,
यहां तक कि एक दिन उसने बोला कि इतने दिन से ये जौ चल रहे हैं, क्या मामले, आखिर कितने बच गए, देख तो ले, माप लिया, माप लिया। जैसे ही मापा बरकत जाती रही, क्योंकि अल्लाह की जात पे भरोसा खत्म हो गया। भरोसा जब तक था कि नबी के हाथों की बरकत है, नबी के दिए हुए माल की बरकत है, जब तक अल्लाह पर तवक्कल था तो बरकत जारी थी। जैसे ही नाप लिया, शक पैदा होगा कितना बाकी है, तो बरकत जाती रही। फातन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप सुन के पास वो शख्स आया और आप सुन से शिकायत के लग, सुन ऐसा और ऐसा मामला हो गया। आप सुन ने कहा, लौ लम तकिल हो, अगर तू उसको न मापता, अगर उसको न तोलता, अगर उसका वजन न करता, उसको न गिनता, अकल तुम मिन हो, तो तुम सब उसमें से खाते रहते, लकाम लकुम, तो तुम्हारे लिए वो जारी और सारी रहता, हमेशा उसी एक वसक सात सौ सात शेर जौ तुम्हारे लिए काफी होते, जब तक तुम्हारा खानदान खाता रहता कयामत तक वो चीज जारी रहती। गोया के ऐसे अजीब गरीब खर्क आदत, गैर मामूली वाकयात, मौजिजात आज असलम ने बहुत बहुत दिखाए हैं, उनकी फहरिस्त बयान करता जाऊं, उनको सुनाता जाऊं तो पूरी रात नाकाफी होगी, पूरा दिन नाकाफी होगा। अहादीस की किताबें आज असलम की सीरत भरी पड़ी है ऐसे वाकयात से। इन वाकयात से हमें जो सीखना है, हमारा जो मकसद है इन वाकयात से, वो ये है कि इस्लाम की बहुत सारी बातें ऐसी हैं जो हमारी अकल में नहीं आती, इसलिए अकल को इस्लाम की बुनियाद, इस्लाम को जो है अकल की बुनियाद पर न परखे, अकल से हर मसले को हल करने की कोशिश ना करें। बहुत सारी बातें सिर्फ ईमान लाने की होती है। बिल्कुल उसी तरह जिस तरह अगर मैं आज कहूं कि सूरज जो मशरिक से निकल रहा है, एक दिन मगरिब से निकलेगा, क्या हम इसका तजिया कर सकते हैं, अकल में ला सकते हैं इसको? नहीं, हमको तो ईमान ही लाना पड़ेगा कि एक दिन सूरज मगरिब से निकलेगा, यही कयामत की निशानी है, ये हमारी अकल में नहीं आने वाली। ईमान ला लो, जिंदगी रही तो ये वाक्य देख भी लोगे, ईमान पहले लाना पड़ेगा। तो ऐसे बहुत सारी बातें इस्लाम के जहां पर हमें बगैर किसी चूहो चढ़ा के ईमान ले आना है, जब वो वक्त आएगा अल्लाह तआला तो वो हमें समझा देगा। और बहुत सारे मौजिजा, बहुत सारी करामत ऐसी है जो हमारे अकल में कभी नहीं आने वाली, हमें सिर्फ उन्हें मानना ही है। इन्हीं बातों पर इक्तफा करते हुए अल्लाह दुआ करता हूं अल्लाह ताला हमें दीन को समझने, नबी पर सही ईमान लाने, नबी की सही ताबेदारी करने का अल्लाह तौफीक अता फरमाए। वाखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।